आज की इस वीडियो में हम 25,000 में फुल गेमिंग पीसी बिल्ड करेंगे। तो कौन सा कंपोनेंट हम यूज करने वाले हैं जानने के लिए फुल शॉर्ट्स को जरूर से देखें। तो गाइस प्रोसेसर में आपको लेना है Ryzen 5 4600G, जिसमें आपको इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स देखने को मिल जाएगा। तो ये प्रोसेसर आपको वेदांत कंप्यूटर से 9499 रुपीज में मिल जाएगा। और मदरबोर्ड पे आपको लेना है Gigabyte V450 MDS3HV2। तो ये मदरबोर्ड आपको Amazon में 5780 रुपीज में देखने को मिल जाएगा। रैम में आपको G-Skill Ripjaws का 8GB का एक स्टिक लेना है 3200 मेगाहर्ट्ज का। एंड आपको SSD में लेना है Zebronics का 256GB का SSD, जो 1400 से 1500 रुपए में आपको Amazon में देखने को मिल जाता है। और सप्लाई में आपको लेना है Antex BAR450L, तो ये भी आपको Amazon 1900 रुपए तक देखने को मिल जाएगा। अब चिपट्रॉनिक्स का ये कैबिनेट ले सकते हो, 1900 रुपए में आपको Amazon में देखने को मिल जाएगा। कीबोर्ड एंड माउस में आपको देखने को मिल जाएगा Zebronics की तरफ से ये कॉम्बो। मॉनिटर में आप ले सकते हो Frontech का ये मॉनिटर। तो ये मॉनिटर आपको फ्लिपकार्ट में 2500 रुपए से देखने को मिल जाता है। तो वैसे फुल वीडियो वाले आपको टाइटल को देखने को मिल जाएगा। और इस तरह की और भी वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक करना मत भूलना। थैंक यू।